एक गांव में एक किसान अपने बैल को हल में जोतता है। अचानक बैल बोल उठता है, तू खुद आराम करता है और मुझे दिन रात काम करवाता है। किसान डर से पीछे हट जाता है और जल्दी से बैल को पेड़ से बांध देता है। रात में बैल रस्सी चबा चबा कर तोड़ देता है और भाग जाता है। सुबह किसान के खेत के बीचों बीच बैल खड़ा होकर मुस्कुराता है और कहता है, मैंने तो माफ कर दिया है। पर लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।